गाइस यहाँ पे लिखा है कॉर्डलेस वैक्यूम क्लीनर है गाइस, और इसमें डुअल गियर है, डुअल मतलब कार के कचरे के साथ आपका मुंह भी खिंचाने वाला है। सो गाइस मजाक था। वेट एंड ड्राई और DC 11.1 वोल्ट है गाइस इसमें, ये बहुत फास्ट है। सो गाइस इससे हम साफ कर सकते हैं, मतलब इसमें गाइस हाँ हम साफ कर सकते हैं कार को, सोफा को, कुत्ते के फर को, और ये पता नहीं क्या है। और गाइस यहाँ पे एक और बार हमारा ब्रांड, और यहाँ पे गाइस इसके साथ इंक्लूडेड है ये फ्लैट एक्सटेंशन ट्यूब, USB टाइप C केबल, C टाइप, और गाइस इसमें एक फ्लेक्सिबल एक्सटेंशन ट्यूब है, इसमें एक हेयर ब्रश है, और इसमें एक स्टोरेज बैग है। और गाइस इसकी डिटेल है ये गाइस, इसमें डबल सक्शन पावर है जैसा कि आप देख ही पा रहे हो। एक सक्शन पावर लो गियर पे है, मतलब जैसे आपको लिखा था ना यहाँ पे डुअल गियर, ये देखिए इसका मतलब है यहाँ पे सक्शन पावर लो गियर है 5.5 kPa यानी कि 5500 PA। और गाइस यहाँ पे हाई गियर पे है सक्शन पावर 7 kPa, बोले तो 7000 PA। और गाइस इसमें वोल्टेज है 11.1 वोल्ट DC में, मैक्सिमम करंट है गाइस 8A यानी कि 8 एम्पियर। बैटरी कैपेसिटी है गाइस इसकी 2600 mAh X3 बैटरीज गाइस, इसमें लिथियम आयरन बैटरी है। और गाइस इसकी MRP यहाँ पे 4200 लिख रही है, लेकिन गाइस मैंने ऑनलाइन मंगवाया है तो गाइस हमें पड़ा है 3500 रुपये का, आपको मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दूंगा। और गाइस इसकी MFG डेट है अप्रैल 2022। तो चलो ये सब को बाद में। चाकू कहाँ है, चाकू कहाँ काटने के लिए, ये आ गया। तो गाइस जब इसको काटते हैं यहाँ पे जैसा कि आप देखिए पर एक टेप लगा है, तो चलो अनबॉक्सिंग करते हैं। ये गाइस यहाँ से खुल जाता है, और ये ऐसे, और ये गाइस हमें उठाने के लिए यहाँ पे एक हैंडल दिया हुआ है। सो गाइस जब हम इसका अनबॉक्सिंग करते हैं, अरे खुल गया, ये खुल गया, ये खुल गया। सो गाइस सबसे पहले हमको मिलता है कि ये फ्लेक्सिबल पाइप, जो यहाँ पे लिखा था, देखते इसे घुसता है कि, ओ भाई घुस गया। सो गाइस इसका काम है गाइस, ये कुछ दिखाते हैं गाइस बाद में आपको। फिर गाइस हमारा एक आता है ब्रश, जो यहाँ पे लिखा है गाइस हेयर ब्रश लिखा है क्योंकि। सो गाइस कुछ ऐसा है हेयर ब्रश, इस तरह के प्लास्टिक में आया था। और गाइस इधर हमें एक आता है फ्लैट एक्सटेंशन ट्यूब, इसका पता नहीं क्या काम है, बाद में देख लेंगे गाइस। और गाइस इसका एक चीज़ है खासियत, ये ऐसे भी होता है। सो गाइस इसको लगाते हैं, और इसको इस तरह के पन्नी में आया था। अब गाइस यहाँ पे हमको मिलता है एक मैनुअल गाइड, शाइन एक्सप्रो का यूज़र गाइड। प्लीज़ फेंको इसको, इसका कोई काम नहीं। सो गाइस यहाँ पे फिर हमको एक चार्जिंग केबल मिलता है, जैसा कि आप देख ही पा रहे हो। यहाँ पे गाइस ये है C टाइप केबल, ये देखिए गाइस। सो गाइस फिर इसको भी साइड में रखते हैं। फिर गाइस यहाँ पे हमको मिलता है एक बैग, जैसा कि आप देख ही पा रहे हैं, शाइन एक्सप्रो एकदम मस्त तरीके से लिखा हुआ है गाइस। फिर गाइस यहाँ पे हमें एक मिलता है वारंटी कार्ड, यहाँ पे गाइस VIP क्लब जो भी लिखा होगा 1 ईयर वारंटी हमको मिल चुकी है गाइस। फिर हम इसको यहाँ पे रखते हैं। अब गाइस हमें मिलता है बैग, जैसा कि आप देख ही पा रहे हो, यहाँ पे बहुत अच्छे तरीके से शाइन एक्सप्रो लिखा हुआ है। और गाइस यहाँ पे हैंडल भी है। सो गाइस अभी यहाँ पे एक चेन भी दिया, खोल के देख लेते हैं इसकी क्वालिटी में। गाइस आपको दिखाना चाह रहा हूँ, जैसा कि आप देख ही पा रहे हो, इसका क्वालिटी बहुत अच्छा है यार, छूने में बहुत स्मूथ है। सो इसको भी साइड। अब आते हैं मेन कोर्स की तरफ, सबका मेन बॉस, ये है गाइस हमारा वैक्यूम क्लीनर। सो गाइस डब्बा खाली फेंको। तो गाइस यहाँ पे जैसा कि आप देख ही पा रहे हैं, यहाँ पे एक छेद है, इससे कचरा अंदर आएगा। इसी में गाइस ये सब पाइप वाइप लगेगा, जैसा कि आप देख ही पा रहे हो। ये देखिए, ये भी गाइस जैसे सब कुछ लगेगा, ये देखिए ये भी ऐसे ही लग जाएगा। सो गाइस अभी बाद में बताता हूँ। सो गाइस इसके बारे में आपको भी बताता हूँ। गाइस यहाँ पे लिखा है शाइन एक्सप्रो बहुत अच्छे तरीके से। और गाइस यहाँ पे एक तो पावर बटन है, अरे तब का ही नहीं रहा। अच्छा गाइस यहाँ पे टेप लगा हुआ है, खोल के देखते हैं। अच्छा गाइस इधर देखिए गाइस, एकदम मस्त। अरे इसमें LED भी है कि नहीं, खोल के चालू करके देखे क्या। सर इसको दबा के रखना होता है। ओ भाई एकदम मस्त।
तो गाइस इसको अगर सिंगल टच करेंगे तो हाई पावर पे चला जाएगा, और अगर इसको डबल या तो क्लिक करके रखेंगे या तो डबल क्लिक करेंगे तो बंद हो जाएगा। सो गाइस अभी हम इसका ये वाला खोल के दिखाते हैं आपको पार्ट। सो गाइस यहाँ पे जैसे कि आप देखिए यहाँ पे चार्जर है, चार्जिंग केबल के लिए। सो गाइस यहाँ पे आपको दो ठो स्विच दिखेंगे, ये देखिए, ये दोनों को गाइस आपको दबाना है ऐसे ज़्यादातर, और ये खुल जाता है। खोलने के बाद गाइस आपको यहाँ पे एक फैन मिलेगा, जैसा कि आप देख ही पा रहे हो, और ये मस्त दिख रहे हैं। फिर गाइस इसको खोलने के बाद जब हम देखते हैं तब गाइस यहाँ पे ये मिलता है एक ठो ये कंटेनर, ये मेन है गाइस। अगर ये टूटा तो इसमें ये भी नहीं लग पाएगा तो ये ख़राब हो जाएगा, इसीलिए गाइस ये मेन है। और गाइस जैसे हम लोग को नॉर्मल में दिखती है कि यहाँ पे कपड़ा रहता है अंदर टाइप, वो नहीं है गाइस, इसमें स्टील का वो है जाली। सो गाइस ये अच्छा है, और इसका कैपेसिटी भी अच्छा ही है गाइस। इसके अंदर गाइस इसका कैपेसिटी भी अच्छा है। और जैसे कि आप देख ही पा रहे हो ट्यूबलर फैन है, ये डीसी मोटर अंदर में आप गाइस देख पा रहे हैं। और गाइस यहाँ पे ये पता नहीं क्या है, सो गाइस यहाँ पे मेरे को भी नहीं पता। सो गाइस ऐसे भी अच्छा दिख रहा है, इसका डिज़ाइन गाइस मेरे को बहुत अच्छा लगा, फ्यूचरिस्टिक डिज़ाइन है। सो गाइस अभी हम इसको वापस लगाते हैं और आपको साफ करके दिखाते हैं। सो गाइस अभी हम इसको बैग में डाल के आंगन में ले जाएंगे, क्योंकि कार में तो ले जा नहीं सकते क्योंकि अभी कार कहीं गई हुई है। सो गाइस अभी हम इसको भरने वाले हैं इसमें, जैसा कि आप देख ही पा रहे हो, ये गाइस ऐसे भर जाता है। और इसके अंदर गाइस हम आराम से इसको डाल सकते हैं। और वो वाला कहाँ गया, ये गाइस ये रहा, इसको भी डाल सकते हैं, इसमें चार्जिंग केबल भी डाल सकते हैं। और गाइस ये जो है इसको भी इसमें डाल नहीं सकते गाइस घुस रहा है आगे वाला, घुस गया गाइस। इसको भी आराम से हम कहीं भी कैरी करके ले जा सकते हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हो। सो गाइस इसको हमने डाल लिया, अब इसको गाइस हमको इजीली बंद कर देना है चेन को। बैग मस्त है यार गाइस, ये बैग भी हाई क्वालिटी का है। सो गाइस अभी हम इसको लेके जाएंगे। सो गाइस अब हम इसको खोलते हैं। सो गाइस इसको हमने खोल लिया, इसको साइड में रखते हैं। सो गाइस यहाँ पे जैसा कि आप देख ही पा रहे हो कितना गंदा है, दिखा दो हमरा मैन। तो गाइस देखिए कितना गंदा है। और गाइस अभी इससे, क्योंकि गाइस कार में जा नहीं सकते, कार की भी सही है। सो गाइस पहले हम बिना ये सब एक्सेसरीज के करेंगे एक बार। सो गाइस अभी इसको साफ करके देखते हैं। सो गाइस देखिए कैसे खींच ले रहा है। अब गाइस एक्सेसरीज के साथ सबसे पहले गाइस हम चाय करेंगे ये। सो गाइस ये लग चुका है, जैसा कि आप देख पा रहे हो। सो गाइस अब इसको हम साफ करेंगे। हाँ गाइस इससे भी हो रहा है, बस ये गाइस ना ये थोड़ा सा उधर करके कर लेता है, ये देखिए ये थोड़ा सा उधर करेगा और ले लेगा। अब गाइस हम करेंगे ब्रश से। सो गाइस ये तो लो पावर था। अब गाइस हम हेयर ब्रश से करेंगे, जैसा कि आप देख ही पा रहे हो। इसको मैंने गाइस लगा दिया, बहुत छोटा है। ये गाइस हमने ऑन कर लिया, ये हाई पावर। इसको मैंने गलती से बंद कर दिया। तो गाइस ये हो गया, ये देखिए गाइस ब्रश भी गंदा हो गया। अब गाइस इससे करेंगे, गाइस इधर से नहीं लगेगा, इधर से लगेगा। तो गाइस जैसा कि आप बता रहे हो, तो यार ये तो बहुत बड़ा हो गया सांप का। तो गाइस इसको हमने ऑन कर लिया। हाँ गाइस खींच तो रहा है अच्छा, ये देखिए गाइस। सो गाइस आपको इसका एक पावर, एक वो भी बताएंगे हम कि गाइस अगर आपको लंबा करना है लेकिन आपको ब्रश की यूज है। सो गाइस यहाँ पे जो ये है ना, इसमें आप गाइस ब्रश को भी लगा सकते हैं, जैसा कि आप देख ही पा रहे हैं, जैसे मैंने लगाया उल्टा लग गया गाइस, ये देखिए। सो गाइस ये भी यहाँ पे लग सकता है, अगर आपको जैसे गाइस आपको गाड़ी में यहाँ नीचे में करना है ठीक, लेकिन आपको अगर ये सिर्फ ब्रश लगाएंगे तो आपको ऐसे करना पड़ेगा। क्या करना है गाइस, बस इसको आप सीट पे रख दीजिए और इसको ऑन कर दीजिए, हो गया। अब गाइस आराम से अपना दूर रख के करते रहिए साफ।
सो गाइस इससे भी साफ हो जाता है। और गाइस इसको निकाल के आप ये भी लगा सकते हैं जैसा कि देख रहे हैं। सो गाइस और ये गाइस इसका एक और फंक्शन है कि अगर आपको ब्रश से नहीं करना तो इससे भी गाइस आप कर सकते हैं। ये एक अलग तरह का वैक्यूम है। सो गाइस इसको ऑन करके दिखा देते हैं। सो गाइस जैसा कि आप देखिए पर इससे बहुत अलग है, इसीलिए गाइस ये थोड़ा सा वैसा नोजल टाइप रहता है। तो गाइस जैसा कि आप देख पा रहे हैं इसको गाइस ये ऐसे ऐसे करना है। ये देखिए गाइस इससे और अच्छे से साफ होता है। सो गाइस आज की इस वाली वीडियो में बस इतना ही। थैंक यू फॉर वॉचिंग। बाय गाइस, बाय।